दोस्तों, लोको पायलट की जॉब किसी एडवेंचर से कम नहीं होता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है कि एक लोको पायलट की सैलरी कितनी होती है? यदि आप लोग नहीं जानते हैं तो चलिए बताते हैं इस वीडियो में। उससे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, लोको पायलट की जॉब भारतीय रेलवे में ग्रुप सी में आता है और लोको पायलट बनने के लिए आपको 10th प्लस ITI होना जरूरी है। भारतीय रेलवे में नए लोको पायलट की ज्वाइनिंग सहायक लोको पायलट के रूप में किया जाता है। लोको पायलट को ट्रेनिंग के समय इनकी बेसिक सैलरी प्लस महंगाई भत्ता दिया जाता है, जो कि ट्रेनिंग के समय लोको पायलट की शुद्ध वेतन लगभग 24,000 रुपए मिलता है। ट्रेनिंग के बाद इनकी पोस्टिंग सबसे पहले मालगाड़ी में दिया जाता है। तब लोको पायलट की सैलरी में बेसिक सैलरी 1.3 प्लस DA प्लस TA प्लस ट्रांसपोर्ट अलाउंस प्लस HRA प्लस नाइट ड्यूटी अलाउंस को जोड़कर लगभग 50,000 हर महीने लोको पायलट को वेतन मिलता है। लगभग 12 से 15 साल लोको पायलट की ड्यूटी करने के बाद मेल एक्सप्रेस ट्रेनों के लोको पायलट की सैलरी 1 लाख से भी ज्यादा